और किसी भाई को आवश्यकता है तो ये मेरे पास एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है, 1,12,000 में मिल जाएगा। कमल डीजे एक टेकवा बाजार बस्ती वाले। मैंने अपने बेस और आवाज से पत्थर पीस कर मैदान मैदान कर दिया। हेलो फ्रेंड, कैसे हैं? तो भाई आज का जो सेटअप होने वाला है देख सकते हैं, ये वाला सेटअप हमारा है, जो कि नीचे आज नया स्पीकर लगा है। उसको चेक करेंगे और बताएंगे आप लोग को रिव्यू। जो अच्छा हो जाता तब बताएंगे किस कंपनी का है, और अच्छा ना हो जाता तो ये नहीं बताऊंगा। नहीं आप लोग खरीद के बाद में हमको बोले कि गड़बड़ स्पीकर खरीदवा दिया। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहेगा। और ये अपना PIDO जो कि अपना टॉप रखे हैं, ये वाला चेक करेंगे। उसके साथ ये जो नीचे लगा है चारों बेस, और ये कर्व वाला है, एकदम कर्व वाला है जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे। और ट्यूटर लग रहा है अलाडो का 518, और चेक करेंगे। और आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। तो जाली लगा है ना, आप लोग देख सकते हैं, एकदम 16 गेज वाली जाली लगी है, एकदम मजबूत, जो कि इससे देख सकते हैं कुछ नहीं हिल रहा है। कनेक्शन हो गया है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। 2 एलेक्से लगा है और एक 700 जो कि ट्यूटर बजेगा 12 पीस। और अपना मिक्सर है जो कि स्टैंडर्ड कंपनी का। और ये हमारा मिस्त्री है। हाँ, ये मिस्त्री है जो कि बिहार से आया स्पेशली डीजे बजाने के लिए। जो 9 तारीख का लगन था, भाई पूरा बजाया, अगवानी करा दिया। इसलिए आप लोग को बजवाना है तो बिहार से मंगाएं। और ये रहा सेटअप, 4 बेस, 4 PIDO वाला टॉप लग गया है, और ट्यूटर है जो कि 518 जैसे कि आप लोग जानते हैं। और ये रहा पूरा, और साथ के भी स्टेबलाइजर लगा है। और अपना एकदम नया जनरेटर जो कि आप लोग देख रहे हैं, जो बिहार वाला कनेक्शन कर रहा है वहाँ पे पड़ा है, प्रकाश वाला। तो उसी से चेक करेंगे और आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा। We have a problem. तो भाई साउंड चेक किया, जो कि बेस बहुत ही बवाल बजा जैसे ही आप लोग देख रहे हैं। और किसी भाई को आवश्यकता है तो ये मेरे पास एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है, 1,12,000 में मिल जाएगा। आएंगे, जिस भाई को लेना रहेगा उसको चेक करवा देंगे, लेकिन पेमेंट करने के बाद, और अच्छा ना लगा तो पेमेंट रिटर्न हो जाएगा। और अपना PIDO ये तो जान ही रहे हैं। तो जिस भाई को लेना है वही हमारे पास आए, जो कि इसमें लगा है 600 वाट का स्पीकर है, और आप लोग देख सकते हैं कर्व वाला है। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।